हेलो दोस्तों, ये है सैमसंग का QLED। दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आया है जो हम आपको अभी दिखाएंगे कि क्या एरर है इसमें और वो एरर का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए हम आपको एरर कोड दिखाते हैं कि QLED हो या सैमसंग का कोई भी हो, 43 हो, 55 इंच हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 टाइम लाइट ब्लिंक कर रहा है। इसका मतलब दोस्तों इसका पैनल ख़राब हो चुका है। 2 टाइम लाइट ब्लिंक कर रहा है, देख सकते हैं आप यहाँ पे क्लियरली 2 टाइम लाइट ब्लिंक कर रहा है। अगर दोस्तों सैमसंग का कोई भी टीवी हो, Q हो या आपका U हो, सब में आपको अगर 2 टाइम लाइट ब्लिंक दिख रहा है तो आपका पैनल का इशू हो सकता है, पैनल का इशू ही होता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।